जी आपका नाम क्या है सर? मेरा नाम अशोक कुमार है जी। आपको डेरा से जुड़े हो कितने साल हो गए होंगे 20 लगभग? साल हो गए जी। तो आपने इन 30 साल में, आप कह रहे हो 30 साल हो गए, बहुत लंबा टाइम होता हाँ है, जी। कुछ गलत होते हुए देखा अपने आंखों नहीं से? जी, कोई गलत नहीं देखा। जो कुछ होता है सही होता है और अच्छे के लिए होता है, और जो दुनिया कर रही है वो गलत कर रही है। वो ये नहीं होना चाहिए। जो गुरु जी साथ हो रहा है वो गलत हो रहा है। गुरुजी पे जो आरोप लगाए गए हैं उनके बारे में आपका क्या कहना है? ये सारे आरोप गलत है। वो सिर्फ राजनीतिक स्टंट से लगाए गए हैं, बाकी सारे आरोप गलत है। जैसा कि आप जानते हैं इस समय गुरुजी हमारे बीच में नहीं है और सत्संग नहीं हो पा रहे, तो इसके क्या दुष्परिणाम हो रहे हैं? इससे जो है नशे की प्रवृत्ति बढ़ रही है, रेप की प्रवृत्ति बढ़ रही है, और सारे ही दुष्कर्म हो रहे हैं, सारे ही भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। और गुरु जी हमें सिर्फ हर चीज़ों से बचाने के लिए ही सत्संग करते हैं। महिलाएं कितनी सेफ हैं डेरा में? डेरे में सारी महिलाएं सेफ थी और अब भी सेफ है, आगे बाहर सेफ नहीं है। समाज के लिए गुरुजी ने क्या किया है आज तक? समाज के लिए गुरु जी ने बहुत कुछ किया है और बहुत कुछ वहाँ बैठे बैठे भी कर रहे हैं। ब्लड डोनेशन इतनी बड़ी मात्रा में डेरा में होता है, क्या किया जाता है उतने ब्लड का? वो सेना के लिए काम आता है या जरूरतमंदों के लिए काम आता है। वैश्याएं आती थी डेरे में, उनके बारे में आपका क्या कहना है, क्यों आती थी वो? वो गुरुजी बेटियां बनाते थे, उनके इलाज कराते थे और उनका विवाह शादी भी करते थे अपनी बेटियां बना करके। गुरुजी ने आज तक महिलाओं के लिए क्या किया है? गुरुजी ने आज तक महिलाओं के लिए बहुत कुछ किया, इतना कोई भी संसार नहीं कर सकती जितना डेरा सच्चा सौदा ने किया है। आपको क्या लगता है सत्संग फिर से होने चाहिए या फिर बंद करा देने चाहिए? सत्संग शुरू होने चाहिए। हम तो जितनी जल्दी से जल्दी हो जाए उतने शुरू करने चाहिए। आप सरकार से क्या अपील करना चाहोगे? हम सरकार से ये अपील करना चाहेंगे हमारे गुरु जी जल्द से जल्द रिहा करा जाए और हमारे बीच में भेजा जाए। आपका अपने गुरु पे आज के समय में कितना विश्वास है? 110% विश्वास है हमारा। हमारे गुरु सच्चे थे, सच्चे हैं और सच्चे ही रहेंगे। क्या आप अपने घर की महिलाओं को कहते हैं कि जाओ डेरा जाओ, सेफ फील करते हैं, आप उन्हें भेजते हुए? हाँ जी, हम अपने बच्चों को भी भेजते हैं और बच्चे हमारे लगातार जुड़े हुए हैं और जुड़े रहेंगे जब तक तन में जान है। जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका।